क्या आपने कभी सोचा है ट्रेन के जॉइंट हमेशा हिलते रहते हैं लेकिन वो निकलते क्यों नहीं? और तो और कई ट्रेनों में कपलिंग के दौरान इन्हें लॉक भी नहीं किया जाता। तो आखिर ऐसा क्यों, चलिए जानते हैं। दोस्तों, दुनिया भर में कई तरह के ट्रेन कपलर्स होते हैं और जो हम देख रहे हैं वो जैनी नकल कपलर है। इसका आकार दो लोहे के हाथों जैसा होता है। ये डिजाइन एक सिंपल मैकेनिकल प्रिंसिपल पर काम करता है। इसमें जब दो बोगियों को आपस में जोड़ना होता है तब इसमें लगा सेफ्टी पिन ऊपर रहता है और जैसे ही कपलर्स आपस में जुड़ते हैं तब ये पिन ऑटोमेटिक नीचे आके दोनों को लॉक कर देता है। और जब इन्हें अलग करना होता है तब इसी सेफ्टी पिन को ऊपर करके अनकपल किया